दोस्तों नमस्कार। खांसी की समस्या से छुटकारा दिलाने में अदरक का काढ़ा पीना बहुत ही रामबाण काम करता है और खांसी को भगाने का ये बहुत ही पुराना घरेलू नुस्खा भी है, क्योंकि अदरक में बहुत से औषधीय गुण मौजूद होते हैं जो सर्दी खांसी जैसी बीमारियों को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। और इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो खांसी के संक्रमण को भी रोकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए अदरक के कुछ टुकड़े को 1 गिलास पानी में उबालें और फिर छानकर गुनगुना होने पर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से खांसी की समस्या से छुटकारा मिलता है। इसे दिन में 2 बार प्रयोग किया जा सकता है। हरिओम तत्सत।